Did you all face any issue while solving the September 2022 paper, 2020 paper? Paper two, I feel easy tha. there was one, just one small trick us paper mein, in the spreadsheet portion, but otherwise I feel it was very easy. So I don't think आप लोगों को कहीं इश्यू आया हो. Anyone who faced any issue, did you all manage to write the summary? Yes, Yes, ma'am. if you managed to write the summary. Okay, good. So you all can do one thing. You all already have my mail ID. मैं वापस से इसमें टाइप कर देती हूँ. प्लीज शेयर योर समरीज, जस्ट द समरी, क्योंकि एनी वेज आई बी डिस्कसिंग माई पेपर, तो उसमें क्या कैसे मार्क्स मिला था तो वो हम डिस्कस करेंगे. आई नॉट बी डिस्कसिंग योर स्प्रेडशीट. अगर आपने कुछ और किया है या आपको कुछ उस समय बोलना है, आप लोग बोल सकते हो. अदरवाइज यू ऑल कैन शेयर योर समरी डॉक्यूमेंट, सो आई कैन जस्ट गो थ्रू एज टू यू नो हाउ हैव यू रिटन इट. सो education.com, ठीक है, मैंने भेज दिया अपना मेल आईडी. फर्स्ट लेट्स डू द Just give me 1 second. I'll just ठीक है. I'll open the question paper. Okay. एम नॉट रीडिंग द क्वेश्चन पेपर बिकॉज आई होप सबको याद है. क्विक रीड कर लेते हैं. अच्छा, जिनको याद नहीं है, जस्ट अ वेरी क्विक रीड. सो इसमें ऑडिट ट्रेल भी आता है. सो दिस इज द स्प्रेडशीट पोर्शन. 7 + 11 18 marks, एंड रेस्ट योर 82 marks इज फॉर द समरी. ठीक है, बैकग्राउंड आई जस्ट क्विकली रीड बिकॉज फॉर दोज जिनको याद नहीं मे बी. एंड इसमें ना ऑडिट ट्रेल भी होता है. सो यू ऑल कैन डू टू थिंग्स. आइदर यू ऑल कैन रीड द ऑडिट ट्रेल और यू कैन जस्ट स्ट्रेट अवे मूव टू द स्प्रेडशीट, जैसे मैंने हमेशा क्लास में बोला है, एंड उसको आप देख सकते हो कि उसमें क्या है क्या नहीं. आई ओपन मॉडल सोल्यूशन. आई हैव ऑलरेडी ओपन माई सोल्यूशन एज वेल, सो वी कैन कंपेयर एंड अंडरस्टैंड वेर वी गेट द मार्क्स एंड एवरीथिंग, जैसे हमने पेपर वन का किया. सो यू आर एन एक्चुअरल स्टूडेंट वर्किंग फॉर एक्सीडेंट्स हैपन एच एन इंश्योरेंस कंपनी दैट ऑफर्स इंश्योरेंस पॉलिसीज फॉर इलेक्ट्रॉनिक गुड्स. अनदर एक्चुअरल स्टूडेंट इन योर टीम हैज बीन वर्किंग ऑन अ न्यू इंश्योरेंस प्रोडक्ट फॉर मोबाइल फोन्स, ऑल्सो नोन एज सेल फोन्स और ग्लोबल सिस्टम फॉर मोबाइल कम्युनिकेशन GSM. Which AH wishes to start selling. So AH is a insurance company and they want to start selling a new insurance product for mobile phones.
प्रोडक्ट विल प्रोवाइड इंश्योरेंस कवर फॉर रिपेयर्स ऑन अ पॉलिसी होल्डर्स मोबाइल फोन फॉलोइंग द एक्सीडेंटल डैमेज इफ देयर इज एनी एक्सीडेंटल डैमेज. द प्रोडक्ट विल कवर एनी टाइप ऑफ मोबाइल फोन ओन्ड बाय द पॉलिसी होल्डर. एएस प्राइसिंग टीम हैज एडवाइज दैट द टर्म्स ऑफ द इंश्योरेंस पॉलिसी शुड बी एज फॉलोज. एनुअल प्रीमियम 20 पर एनम paid monthly in the beginning. Policy holder will pay 50 first 50 for each claim, and the policy will have an excess. So it's a policy excess that we have. Policies will start on 1st January. Policy holder can make multiple claims over there. AH has sourced data from another company. Never Worry is the company from which they are taking the data. Which had sold 10,000 similar policies on 1st January 2019 for the 2019 calendar year. This data outlines the claims reported each calendar year over the 2019 period. Claims are before the deduction of any excess, but are only included if they are higher than the claim excess amount for the policy. So obviously, I have only those information jinka 50 ke upar hai. So only included if higher than the claim excess. I think this is one part which you need to keep in mind, that the claims are before the deduction of any excess, but are only included if they are. So whatever claim amounts they have given to us, these are the claim amounts, the data. Now all these are the amounts which are above 50. Without any deduction in the excess, so they have not deducted that 50, and only those claims are present which are above 50. Uske niche ke present nahi hai. So Neverwari has advised the number of claims incurred during a year is expected to follow an exponential. So now they have said that this will follow exponential distribution 0.01. To sell and maintain a policy, the operations team. So this is, we have done uniform, we have done normal distribution. This is a new distribution. Exponential distribution. So no matter what distribution you get, I hope now you all can, you know, do the data checks. However, in this paper, since this is paper 2, they've already done the data checks and given to you. Okay? To sell and maintain a policy, operations team has advised initial expense ho gaya, monthly expense, and the claim expense. For the purpose of cash flow projection, operations team has instructed your colleague to use an interest rate of 10%, your colleague has been analyzing the data that has been supplied by NW. They have completed a chi-square test. Using this claims data and the terms provided by operations team, your colleague has also projected a cash flow analysis for AH 2021 calendar policy year, identifying the expected profitability. So basically, using this data of 2019, we have tried to project the cash flows of 2021. Matlab aur 2 years aage ka. 2019 hai na? Yeah. The regulator has confirmed that from 2020, a reserve should be held for this type of policy. They have indicated that the reserve at the start of the year should be 110% of the expected claim outgo, including the corresponding claim expenses from the policies written. The reserve should be based on the claims outgo expected to be paid by AH, and therefore does not include the policy excess. So what does this mean? Can anyone quickly explain? Yes. They are saying like our reserve should be over, like we should include both claim expense and the claim payout. So they have already given the claim expense per claim some $10, I think. So we should include both, and 110% of that should be kept as reserve. Correct. So basically 110% of the total claim outgo, which obviously includes the claim expense of this 10 per claim, needs to be included. Now they are saying ki reserves jo hai, jo claims hai, is to be paid by AH, and therefore does not, kyunki policy excess is something which the policy holder will pay. So I am not concerned. So that will
not include the policy excess, but include the claim expenses, obviously. For the purpose of calculating reserve, it can be assumed that the expected number of claims in 2021 is equal to the number experienced in 2019 and the expected severity of the incurred claims per policy before deducting the excess can be determined by the following. So they are saying that the number of claims that we experience will be same. So number of claims agar 100 aaye the to 2019 mein to 2021 mein bhi 100 aayenge, but jo amount hai claim ka that will obviously increase 1 by lambda plus x. X is the claim excess. Under the reserve requirement, the amount of reserve should be transferred to the regulator so that basically wo hamare paas nahi hai, so that we can invest it anywhere. It's transferred to the regulator. So your colleague has updated the cash flow analysis accordingly. This has shown that the expected profit on this collection of policies would reduce. Your colleague is handing the project over to you and has prepared some of the model and audit trail. Impact of reserve requirement. So your boss is very keen. So some part is already done by your colleague. Now your boss is keen that the profitability will reduce obviously because of the reserve. Because aap ek part of apna jo premium hai, usko aap set aside kar rahe ho and aap regulator ko de rahe ho and usme se you are not getting anything. You cannot invest it anywhere as a, you know, investment. So no returns on that. So obviously it leads to decrease in profit and deferment of profitability. Basically, if any profit was expected after 2 years, abhi wo maybe after 3 years hoga. So there is a deferment in the profit. Your boss would like to consider two options to maintain the profitability. One is increase the premium and or increase the policy excess. In both ways, it's our benefit. Note, under this scenario, number of claims may now fall below the policy excess and should therefore be excluded from the calculation. Kyunki ho sakta hai, jo policy excess, I think 50 ka tha na, usko they might make jo policy excess 50 ka tha na, now they might make it 100, for example. Just give me 1 second. I think there is. Okay. So, jo policy, jo jaise 50 ka tha. Now, if any policy is, let's suppose, of 55 and the policy excess is 60. So, now that policy is not supposed to be paid by me, that claim. Okay. So, wahi inhone likha hai. Summary report, we have to give an entire summary report. I'm not reading this part for now. Charts and all, this is the audit trail, not going through the audit trail. So, all in all, this was a very easy paper. In terms of, you know, paper one, if we compare, paper one was extremely difficult for this term. So let's do one thing. Let's move to the, let's first understand quickly the spreadsheet. Anyone who was not able to understand the spreadsheet, anyone jinhone kiya hai, jo question diya hua tha, I think it was very easy. Sab logo ko samajh mein aaya. Summary statistics, dekh lo, 5 point summary statistics they have done. Minimum and minimum cannot be below 50 kyunki inhone diya hai, we have only given the claims which are above the claim excess without deducting the claim excess. So obviously 50 ke upar hi hoga. Ye minimum claims hai. Parameter mein I think they have taken minimum. Nahi, inhone nahi liya kya minimum wala figure. Achha liya hai, policy excess liya hai. So it should be minimum, it should be below the policy excess. Okay. Maximum amount. Now iska koi check nahi hai. Maximum can be anything. Can you check for the count, anyone? Can you check for the count? Tell me, can you check for the count? Count as in it's already done, 835. हाँ, बट इसका कोई चेक डाल सकते हैं क्या? नो नो, वी कैन चेक द डिस्ट्रीब्यूशन
expense. Correct. Matlab, you cannot check the accounts because this is something, it's a data given and it can be any number of claims that you are getting in a year. Average निकाल लिया, average of the entire and average and standard deviation को check कर सकते हैं. Can you check average and standard deviation? Yes or no? यस But यस they have मैम not done it. For example, ये अगर हमारे paper 1 में आता और हमें data checks करना होता, तो हम क्या check करते? Quickly. वेदर इट फॉलोज द एक्सपोनेंशियल एवरेज तो यस हम लोग द बोलते मीन एंड स्टैंडर्ड करेक्ट डेविएशन एक्चुअल एक्चुअल्स एक्चुअल्स क्या होना चाहिए. एक्चुअल एवरेज क्या होता है एक्सपोनेंशियल का? वन वन बाय बाय लैम्डा सो इट्स वन बाय हैव दे टेकन लैम्डा ओवर हियर. हाँ वन बाय लैम्डा एंड व्हाट इज द स्टैंडर्ड डेविएशन? स्क्वायर रूट ऑफ 1 बाय लैम्डा स्क्वायर सो इट्स 1 बाय लैम्डा ओनली. स्क्वायर रूट ऑफ 1 बाय लैम्डा स्क्वायर क्या होता है? या 1 बाय लैम्डा क्या होता है स्टैंडर्ड डेविएशन? कैन एनीवन टेल मी? इज इट करेक्ट? वन बाय लैम्डा. फिर इस पे अपने टॉलरेंस ले सकते हैं. नाउ यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है कि 10% का भी टॉलरेंस आई थिंक नहीं आएगा. सो इफ एब्सोल्यूट ऑफ दिस माइनस दिस डिवाइडेड बाय दिस इज लेस देन लेट्स सपोज 10% और चेक, तो ये चेक तो 10% में भी नहीं आया. आई विल इंक्रीज इट टू 15 में भी नहीं आया एंड इनफैक्ट नहीं आएगा ना. 100 और ये 146 आ रहा है सो डेफिनेटली नहीं आएगा. सो आई थिंक आप 20% ले जाओ तो भी नहीं आएगा. यूजुअली हम लोग किससे डिवाइड करते हैं? शुड वी डिवाइड इट विद दिस अमाउंट और दिस अमाउंट? यूजुअली हम लोग ऑब्जर्व से डिवाइड करते हैं. देख रहे हो नहीं आएगा ना, तो इसीलिए आई गेस इन्होंने ये चेक नहीं डाला है बिकॉज ये पास ही नहीं होना चेक. तो इसीलिए आई थिंक इन्होंने ये चेक नहीं डाला है बिकॉज इट्स नॉट विद इन दैट रेंज कि आपका ऑब्जर्व वैल्यू यू आर गेटिंग 146 एंड एक्चुअल शुड यू आर एक्सपेक्टिंग दैट इट शुड बी इट्स नॉट एक्चुअल इट्स एक्सपेक्टेड शुड बी 100. तो ऑब्वियसली बहुत डिफरेंट है राइट. दे हैव टेकन द इंटरवल्स मिनिमम वैल्यू 50 एंड इंटरवल्स ऑफ 50 दे हैव टेकन. मैक्सिमम क्लेम वी आर गेटिंग इज ऑफ 494 तो मे बी 500 तक जाएंगे 50 से 500 एंड उसका क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी एंड ये आई थिंक यहाँ इन्होंने निकाल रखा है. तो ये इन्होंने यहाँ क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी निकाला है. हाउ मेनी क्लेम्स आर बिलो 100, हाउ मेनी क्लेम्स आर बिलो 150 एंड सो ऑन. तो ये पूरा इन्होंने क्यूमुलेटिव क्लेम्स निकाला है. ये फ्रीक्वेंसी हो गया माइनस कर करके. दिस इज ऑब्जर्व. एक्सपेक्टेड कैसे निकाला है? एक्सपेक्टेड दे हैव यूज्ड द एक्सपोनेंशियल का फॉर्मूला. सो इफ यू ऑल रिमेम्बर प्रोबेबिलिटी एक्स ग्रेटर एक्स लेस देन एक्स, प्रोबेबिलिटी एक्स लेस देन एक्स का क्या फॉर्मूला होता है एक्सपोनेंशियल का? 1 माइनस ई टू द पावर माइनस लैम्डा एक्स. ठीक है, तो वो आपका क्यूमुलेटिव. सो हाउ मेनी, सो ऑब्वियसली 50 के बिलो कितने हैं? सो 50 के बिलो आपके हो गए. एक बहुत बड़ा चीज है जो आई विल डिस्कस, जस्ट ये वाला चीज के क्यों नहीं मैच हो रहा है. देयर इज अ रीजन क्यों क्यों नहीं मैच हो रहा है, आई विल टेल यू ऑल. बट बिफोर दैट ये हो गया हमारा 1 माइनस ई टू द पावर लैम्डा इंटू दिस फिगर विच इज एक्स. ई टू द पावर माइनस लैम्डा एक्स होता है ना, तो ये वाला एक्स हो गया एंड दिस विल गिव यू द प्रोबेबिलिटी. तो प्रोबेबिलिटी इंटू टोटल कर दिया हमने. ठीक है, प्रोबेबिलिटी इंटू टोटल कर दिया हमने, तो ये हमारा पूरा आ जाएगा. ठीक है, ये हमारा पूरा आ गया एंड इसके बाद ये फ्रीक्वेंसीज. तो फ्रीक्वेंसीज इज बेसिकली माइनस कर करके
नाउ ये जो 532 वाला फिगर है ना, ये हम लोग देखते हैं कि कैसे आया. सो बेसिकली 532 वाला फिगर जो है वो सबसे पहले तो इन्होंने ये लिया है. सो कैन एनीवन टेल मी कि ये कहाँ से आ रहा है ये फिगर जो है. कैसे इन्होंने निकाला ये? 532 दैट दे हैव इक्वेटेड विद द एक्सपेक्टेड ओनली बिकॉज क्योंकि लेस देन 50 का हम लोग के पास डेटा नहीं है. नहीं, तो इफ दे हैव इक्वेटेड इट विद दिस देन, सो यहां दे हैव टेकन अ सम, जहां पे दे हैव टेकन अ सम ऑफ दिस, तो गोल सीख किया इन्होंने. दैट दिस वैल्यू मे बी शुड बी इक्वल टू दिस, ऐसा कुछ किया है क्या इन्होंने? क्या किया है? डिड यू ऑल रीड द ऑडिट ट्रेल? कि ऑडिट ट्रेल में क्या बोल रहे हैं इस बारे में? Just told that they have set it to the cumulative frequency, that expected value. What I understood. We have created 10 equal tranches. Column V calculates the observed cumulative frequency using the COUNTIF function, where the claims are counted if the claim amount is below the अपर बाउंड ऑफ द रेंज. तो ये बेसिकली इन क्यूमुलेटिव का कैसे काउंट हो रहा है वो बोला है. नोट दैट एज क्लेम आर अबव पॉलिसी एक्सेस देर इज नो वैल्यू. तो 0 से 50 के बीच में हमें कुछ नहीं मिलेगा बेसिकली. ये वाला ये अननोन रहेगा हमारे लिए. ठीक है. द फ्रीक्वेंसी फॉर ईच ट्रांच इज कैलकुलेटेड इन कॉलम W. नोट द एंट्रीज इन द फर्स्ट टू रोज आर डिफरेंट. For the range 0 to 50, the frequency has been assumed to be in line with the empirical, which is this, which is what I think Sri Priya also said. Matlab, it should be equal to this frequency, expected frequency. For this range, it is set equal to the cumulative. For all other ranges, it is calculated as the cumulative minus uski upar wala. To इन्होंने ना समझाया नहीं है ज्यादा. कॉलम्स एक्स एंड वाई कैलकुलेट द एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसी. द क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी इज फर्स्ट यूज्ड. द क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी इज फर्स्ट कैलकुलेटेड यूजिंग द CDF फॉर द विच इज 1 माइनस e टू द पावर माइनस लैमडा x फॉर एक्सपोनेंशियल डिस्ट्रीब्यूशन. द एक्सपेक्टेड क्यूमुलेटिव क्लेम्स इज देन कैलकुलेटेड बाय मल्टीप्लाइंग द टोटल नंबर. देयरफॉर फॉर ईच रेंज द क्यूमुलेटिव इज इक्वल टू दिस. द फ्रीक्वेंसी इज कैलकुलेटेड इन द सिमिलर मैनर. हाँ, कहीं इन्होंने बोला नहीं है क्लियरली, बट वॉट दे माइट हैव डन इज दैट दे माइट हैव यूज्ड गोल सीक, हो सकता है, आई एम नॉट श्योर. जैसे इन्होंने ना, ये अगर मैं इसको, एंड यहां पे आई थिंक ये इन्होंने फॉर्मूला से ही करा है बेसिकली. एंड द टोटल इन्होंने गोल सीक या सिनेरियो मैनेजर ही यूज किया है, वरना ये कैलकुलेट होगा नहीं. सॉरी, सॉल्वर सॉल्वर यूज किया होगा या फिर गोल सीक यूज किया होगा. व्हाट डू यू थिंक? एनीवन एल्स यू नो वांट्स टू से समथिंग यहाँ पे? बिकॉज मुझे तो यही लग रहा है, बिकॉज यू दे हैव यूज्ड दिस एज वेल ना. एंड यहाँ पे बहुत अच्छे से इन्होंने नहीं किया ये टेस्ट.
Because I don't know why some may they have not included 12 and 4. At least 12 करना चाहिए था, इफ नॉट 4. बिकॉज 12, 4 इज लेस देन 5, समझ में आता है. बट ये करना चाहिए था, आई डोंट नो व्हाई. जो भी ठीक है, एनी वेज इट डज नॉट मैटर इफ इट इज लेस देन 5 ऑल्सो. अभी हाँ, Sorry. So usually योर you would वॉइस इज नॉट combine that ऑडिबल. 4 with 12. हाँ, Am नाउ I इट्स audible फाइन. now? Usually we should combine that 4 with 12, no, and make it like one band. हाँ, बट दैट विल रिड्यूस द डिग्रीज ऑफ फ्रीडम फ्रॉम 9 to 8. ऐसे कितने हाँ. हैं? ऐसे 10 है ना, सो इट विल, दैट इज फाइन. बट ये सम में क्यों नहीं लिया इन्होंने 12 and 4? ये पूरा लेना चाहिए था ना. सो दिस इज समथिंग आई फील जो गलत है. उसके बाद इन्होंने, एनीवेज डज नॉट मैटर टू अस, ठीक है. बट मैं बता रही हूँ, अगर फ्यूचर में वी गेट एनी क्वेश्चन जहां हमें एक्सपोनेंशियल डिस्ट्रीब्यूशन को प्रूव करना पड़े, तो उस समय हमें हेल्प आएगा. नाउ ये जेड स्क्वायर वैल्यू निकालेंगे हम लोग, डिग्रीज ऑफ फ्रीडम आ गया. टेस्ट स्टेटिस्टिक्स, टेस्ट स्टेटिस्टिक्स क्या हो जाएगा अगेन? देव जस्ट यू नो रिटन द टेस्ट स्टेटिस्टिक्स यहाँ पे समहाउ, मे बी फ्रॉम द टेबल बुक. बट अगर हम लोग को, आई थिंक क्योंकि एक्सपोनेंशियल डिस्ट्रीब्यूशन का एक्सेल में कुछ है नहीं, मैम, तो इस, हाँ इन केस देयर इज अ वैल्यू और फ्रीक्वेंसी इज लेस देन 5, देन हाउ टू प्रेजेंट इट? सिंपली बाय 400 टू यूजुअली यूजुअली 500. एक्सेल में नहीं करते हैं. यूजुअली एक्सेल में हम लोग उतना नहीं जाएंगे डिटेल्स में, नहीं तो कैसे प्रेजेंट होता, नया टेबल बनता एंड ये दोनों ऐड हो जाते साथ में. ये एक पूरा बैंड हो जाता 400 to 500 का एंड इसको ऐड कर देते, तो ये 16 हो जाता, ये भी 16 हो जाता वैसे. बट एक है एंड दैट इज ऑल्सो 4, बहुत कम नहीं है, 0. समथिंग होता है, एकदम बहुत छोटा नंबर है, देन ओनली वी हैव टू डू, अदरवाइज नहीं करना है. इतना हम लोग नहीं करते CP2 में. तो ये हो गया डिग्रीज ऑफ फ्रीडम, ये टेस्ट स्टेटिस्टिक्स. सो टेस्ट स्टेटिस्टिक्स इज लेस देन द, सॉरी, व्हाई हैव दे रिटन दिस एज टेस्ट स्टेटिस्टिक्स? ये तो क्रिटिकल वैल्यू है. तो देखो ये आई थिंक इसमें मिस्टेक करा है काफी ज्यादा इन्होंने. दिस इज क्रिटिकल वैल्यू. सो द टेस्ट स्टेटिस्टिक्स इज लेस देन द क्रिटिकल वैल्यू एंड सो द नल हाइपोथेसिस इज एक्सेप्टेड. ठीक है, सो वी एक्सेप्ट द नल हाइपोथेसिस दैट इट्स. नाउ व्हाई दिस वाजंट मैचिंग? द रीजन बीइंग कि हमने ये जो 532 क्लेम्स है, द क्लेम्स विच आर लेस देन 50, वो हमने यहाँ पे कंसिडर नहीं किया व्हाइल कैलकुलेटिंग द एवरेज. सो व्हाई, व्हेन यू आर कैलकुलेटिंग द एवरेज, अब क्या करोगे? अब जीरो को भी ऐड करोगे एंड यू डिवाइडेड बाय दैट नंबर. सो बेसिकली हमने खाली इन नंबर्स का, हमने खाली 835 क्लेम्स का एवरेज किया है, राइट? इफ यू इंक्लूड दीज 532 क्लेम्स विच आर लेस देन 50 एज वेल, तो मे बी समहाउ वी वुड हैव गॉट बेटर रिजल्ट्स. ठीक है, दैट इज वाई दिस टेस्ट वी कैनॉट डू, दिस विल बी एन इनकम्प्लीट टेस्ट. डिड यू ऑल अंडरस्टैंड वाई दिस टेस्ट इज नॉट करेक्ट ओवर हियर इन दिस क्वेश्चन? दैट इज शुड बी 100, इट शुड बी 100 एंड द आंसर्स आर ऑल्सो नॉट मैचिंग, ऑल ऑफ यू, बिकॉज वी हैव इनकम्प्लीट डेटा ना, वी डोंट हैव डेटा विच इज बिलो 50. तो आप कैसे उसका फिर एनी डेटा, माई स्क्रीन इज नॉट शेयर्ड, ऐसा बहुत टाइम से है क्या? नो नहीं, नो मैम, जस्ट नाउ. सो सो बेसिकली आई वाज सेइंग दैट ये आप लोगों को क्लियर है क्यों ये मैच नहीं हो रहा? यस यस मैम, ठीक है. तो ये अब ये चीज एक है जो हम, हो सकता है पेपर वन में आता, हम उसको कर देते, राइट? बाद में पता भी नहीं चलेगा क्या गलती है, बट ये गलत है क्योंकि आपके वो क्लेम्स इंक्लूडेड नहीं है. उन्होंने बोला है कि ऑल द क्लेम्स फॉलोज एक्सपोनेंशियल 0.01, ऐसा नहीं बोला कि क्लेम्स अमाउंट विच आर मोर देन 50 ओनली दैट विल फॉलो एक्सपोनेंशियल. ठीक है, तो दिस इज वन थिंग. नाउ इन्होंने इसका चार्ट बनाया है इधर, तो बेसिकली इसी डेटा का 50 से 500 का,
they've not taken anything below that. So frequency, and we see a positively skewed chart that conforms to exponential distribution, which should have a positively skewed distribution. Cash flows. Now let's start with the first thing. This is not the first question jo hai. First question is expand the spreadsheet to determine how the two following aspects would need to be changed to maintain the profitability level, that is policy premium ka increase and increase in the policy excess. So ye hum log karna hai, but uske pehle let's quickly understand what they have already done in the spreadsheet. So income kaise le rahe? Income is number of policies written. Aur ye number of policies written dekho yahan pe inhone le rakha hai 10,000 hi diya hua tha question mein, theek hai. उसका प्रीमियम दिया हुआ था पॉलिसी प्रीमियम 20 विच इज पेड एनुअली, ठीक है. एंड हर मंथ कितना होगा 20 डिवाइडेड बाय 12, सो डिवाइडेड बाय 12 कर दिया इन्होंने. सो दिस इज द इनकम. इनिशियल एक्सपेंस इज ओनली वन टाइम एक्सपेंस, सो इफ इट्स जनवरी देन देयर इज एन इनिशियल एक्सपेंस ईच मंथ. अच्छा एक चीज और, नॉट श्योर बट इन्होंने मंथली एक्सपेंसेस जनवरी में भी लिया है, बट आई एम नॉट श्योर कि इन्होंने क्या लिखा था यहाँ पे. मंथली एक्सपेंस पूरे के लिए लिखा है, सो दे हैव नॉट सेड दैट इट शुड स्टार्ट फ्रॉम सेकेंड मंथ और एनीथिंग. सो हमने हर मंथ के लिए ले लिया. नेट क्लेम क्या हो गया? बेसिकली सम ऑफ द कॉलम ए, सम ऑफ कॉलम ए मीन्स दिस कॉलम जनवरी वाला. सो दिस इज योर, दिस कॉलम इज द क्लेम अमाउंट्स. नाउ इसमें से हम लोग को 50 माइनस करना है. तो 50 कैसे माइनस करेंगे? इसमें कितने टोटल क्लेम्स हैं? इसमें 70 क्लेम्स हैं. तो इसका जो टोटल अमाउंट आ रहा है विच इज 9781, वो पूरा अमाउंट आप नहीं पे करोगे, दैट माइनस 70 इंटू 50 आप करोगे, ठीक है. सो देख लो काउंट कर रहे हैं उस कॉलम को एंड इनटू एक्सेस, मतलब इनटू 50. इज दिस क्लियर? एनी डाउट इन दिस पार्ट? टेल मी क्विकली. एनी डाउट? फिर क्लेम एक्सेस है, क्लेम एक्सेस सॉरी क्लेम एक्सपेंसेस है. हर एक क्लेम जितना भी क्लेम है तो काउंट किया इनटू क्लेम एक्सपेंस. आई थिंक 20 के अराउंड का क्लेम एक्सपेंस था, तो वो पूरा आपका क्लेम एक्सपेंस उसमें पे हो जाएगा, ठीक है. उसके बाद नेट कैश फ्लो क्या हो गया? नेट कैश फ्लो हो गया आपका जो भी आपका इनकम है माइनस ऑल द एक्सपेंसेस, दैट इज योर नेट कैश फ्लोस. अब इसमें से हमने इसको हमने अक्यूमुलेट करा है एट द एंड ऑफ द मंथ, मतलब ये जो जनवरी वाला फिगर है, सो वी विल जस्ट अक्यूमुलेट दिस. नाउ इसमें से इनकम इज रिसीव्ड एट द स्टार्ट, आई थिंक यस, इनकम उन्होंने इनकम एट द स्टार्ट ही लिखा था. तो इनकम इज रिसीव्ड एट द स्टार्ट, सो इनकम माइनस द नेट क्लेम, नहीं सॉरी, माइनस द इनिशियल एक्सपेंस, ये सारे आपके मंथ के स्टार्ट में होंगे. नाउ दिस यू ऑल्सो यू कैन मेंशन इन द अजम्पशंस, और आई थिंक दे हैव ऑलरेडी मेंशन इन द अजम्पशंस, दैट इज व्हाई दे हैव डन दिस, क्योंकि ये ऑलरेडी हम लोग को गिवन है. सो दे माइट हैव डन दिस कि एक्सपेंसेस इनिशियली हो रहे हैं, मंथली एक्सपेंसेस एट द एंड हो रहे हैं. तो ये इन्होंने रेज टू द पावर 1/12 के पूरे वन मंथ के लिए अक्यूमुलेट करा है. उसके बाद B7 मतलब मंथली एक्सपेंस को इन्होंने माना है मिडल ऑफ द मंथ, दैट इज वाई देखो 1/24 है. इट्स लाइक 0.5/12 विच इज 1/24. इज दिस क्लियर? And then claim expenses and net claim payout is happening at the end. तो वो end में उसको accumulate नहीं होगा. So this will happen for all. तो ये अपना हो गया एक cash flows. अब इस cash flow का chart भी बना दिया इन्होंने. तो net cash flow का and accumulated profit at the month end का. तो इसमें क्या करा है? सेम चीज है, जस्ट दैट इस अमाउंट को भी ले लिया साथ में, अक्यूमुलेट कर दिया एंड में. सो दिस इज द प्रॉफिट फिगर. सो एट द एंड ऑफ द 12 मंथ्स 12,952 इज द प्रॉफिट दैट वी आर मेकिंग इन दिस कंपनी.
Is it clear? ठीक है, फर्स्ट मंथ में बहुत ज्यादा नेगेटिव इसीलिए है बिकॉज ऑफ द इनिशियल एक्सपेंस ऑफ 10,000. नेक्स्ट मैम विथ रिजर्व. हाँ बोलो. कैन यू प्लीज एक्सप्लेन 1/24 टू द पावर 1/24 मिडिल ऑफ द वो मंथ. दिस इज मिडिल ऑफ द मंथ. मिडिल ऑफ द मंथ अगर तुम कुछ करेगा तो तुम उसको कितने मंथ्स के लिए अक्यूमुलेट करे? 0.5. यहाँ ओके तुम पूरा 1 month के लिए कर रहे ना, ईयरली रेट दिया हुआ तो 1/12. यहाँ 0.5 के लिए किया तो 0.5/12 विच इज 1/24. ओके ठीक है. विथ रिजर्व्स, अब विथ रिजर्व्स में सेम है, खाली एक अलग से रिजर्व का हम लोग को यहाँ पे बनाना है. तो पूरा कॉपी पेस्ट है शीट, ये सारी चीजें सेम है, देख लो ये भी सेम है. रिजर्व क्रिएटेड मैं बताऊंगी, इनिशियल एक्सपेंस सेम है, मंथली नेट क्लेम, क्लेम एक्सपेंस, एवरीथिंग इज सेम. नेट कैश फ्लो ये भी सेम है, जस्ट दैट यहाँ पे हमें क्वेश्चन में ना क्लियरली लिखा हुआ है कि रिजर्व इज ऑन द एक्सपेक्टेड आउटगो. वेन एवर, याद करो हमने वन ऑफ द पेपर्स में पढ़ा है, वेन एवर दे मेंशन द वर्ड एक्सपेक्टेड, इट्स ऑलवेज दैट दे वॉन्ट अस टू एवरेज या मीन जो होता है उसका हमें 110% करना है, नॉट एवरेज ऑफ दिस, नॉट ये वाला जो आपने फर्स्ट पेज में एवरेज निकाला था फर्स्ट टैब में, नॉट दैट और नॉट इवन एवरेज ऑफ दिस. ये पूरा इसका एवरेज देखो आ रहा है 3686, इसका एवरेज नहीं, एक्सपेक्टेड एवरेज. तो एक्सपेक्टेड क्लेम आप ऑफ द फुल देखो, फुल डिस्ट्रीब्यूशन माने इंक्लूडिंग क्लेम्स विच आर लेस देन 50 इज दिस. नाउ एक्सपेक्टेड क्लेम रिपोर्टेड क्या हो जाएगा? 1/λ+50. दिस इज समथिंग विच दे हैव गिवन इन द सी, दे हैव गिवन हियर दिस एक्सपेक्टेड इनकर्ड क्लेम. ठीक है, 1/λ, एक्स इज द पॉलिसी एक्सेस, तो वो दिया हुआ है. सो इट शुड बी ये जो वैल्यू, अब आप लोग को समझ में आ रहा होगा, ये जो वैल्यू था 140 समथिंग का शुड नॉट बी रिलेटेड टू दिस बट विथ 150. अब आप लोग करो, नाउ दिस विल बी लेस देन, अभी टॉलरेंस के अंदर है. गेटिंग द पॉइंट नाउ? यस, टेल मी, ये क्लियर है अभी सबको? यस मैम. ऑब्वियसली ये जो कैच है ये एग्जाम में उतना नहीं समझ, हो सकता है हम उतना डीप में नहीं जा पाएंगे इन एग्जाम, बट अगेन ये बाद में ही होता है, ये हर बार एवरीवन डज नॉट गेट दिस एट द पॉइंट ऑफ एग्जाम. एंड आप लोग आउट ऑफ टच हो विथ योर CS1 CS2, तो हो सकता है कि नहीं याद है. आई टीच CS2 सो आई कैन रिलेट टू दिस, बट आप लोग जो जिन लोग आउट ऑफ टच हो ऑब्वियसली नहीं याद आएगा एग्जाम, एंड इट्स नॉट ऑफ कंसर्न एज वेल, आपको कोई बोल भी नहीं रहा कि आप इसको समझाओ वैसे. सो एक्सपेक्टेड क्लेम विथ एक्सेस डिडक्टेड, मतलब ये जो वैल्यू आ रहा है ये है आ रहा आपका एक्सपेक्टेड क्लेम अबव 50 विच इज रिपोर्टेड विच यू विल पे, नहीं यू विल पे 100 ओनली, बट दिस इज रिपोर्टेड. रिपोर्टेड का मतलब जो भी अबव 50 होंगे होगा वही रिपोर्ट होगा, बिलो 50 वाले क्लेम्स रिपोर्ट ही नहीं होंगे ना. क्यों रिपोर्ट होंगे? अननेसेसरी है टू रिपोर्ट अ क्लेम ऑफ 40 रुपीज, क्योंकि मुझे ही पे करना है पॉलिसी होल्डर को, तो उसमें से अब इसमें से -50 करके दैट इज वॉट आई एम पेइंग, मतलब ये मेरा एक्सपेक्टेड आउटगो है. ठीक है, नंबर ऑफ क्लेम्स हमें दिया हुआ है 830, तो ये इसका हमने मल्टीप्लाई कर दिया, दिस इज द टोटल एक्सपेक्टेड आउटगो दैट वी वांट. अब रिजर्व क्या हो जाएगा? इसमें हम लोग क्लेम एक्सपेंस को भी वो करेंगे, सो दिस इनटू 110 प्लस क्लेम एक्सपेंस इन्होंने किया है, देखो देव एडेड क्लेम एक्सपेंस ओवर हियर, सो 100 प्लस क्लेम एक्सपेंस ऑफ 20 रुपीज और 10 रुपीज वट एवर इट वॉज इंटू 835 विल गिव यू द टोटल आउटगो. टोटल आउटगो का 110% इज द रिजर्व दैट इज क्रिएटेड. एंड हम लोग का एक्सपीरियंस क्या है? ये वाला, ये पूरा हम लोग का एक्सपीरियंस जो मैंने अभी करके दिखाया ना आप लोगों को, 3,000 समवेयर अराउंड आ रहा था एवरेज, बट सम करेंगे तो आपका टोटल एक्सपेक्टेड आउटगो ये हो जाएगा इसका 110. तो ये देखो दे हैव आई थिंक टेकन अ टॉलरेंस ऑफ, टॉलरेंस कितना लिया है इन्होंने?
5% का. इज दिस क्लियर? एनीवन फेस्ड एनी इश्यू व्हाइल दिस? एंड जो इन डेप्थ एनालिसिस किया, आई हैव जस्ट डन दिस बिकॉज इफ इन योर क्वेश्चन पेपर यू गेट एनी डेटा फ्रॉम एक्सपोनेंशियल डिस्ट्रीब्यूशन, नाउ यू ऑल विल बी एबल टू डू इट. डन. अब इसके बाद है, आई थिंक ये जो सारे चार्ट्स है ना, ये चार्ट्स आई थिंक हमें बनाने बोलेंगे एंड में, सो आई विल जस्ट कम टू दिस लेटर ऑन. देन वी हैव द सिनेरियो वन विच इज वेर यू आर इंक्रीजिंग द प्रीमियम. तो सब कुछ सेम है ऊपर. अच्छा एक चीज और यहाँ पे, ये कैश फ्लो समझ लेते हैं. सो दिस इज द रिजर्व विच हैज क्रिएटेड एट द स्टार्ट, तो ये माइनस हो जाएगा. तो आपका जो नेट कैश फ्लो है ना, उसमें ये माइनस फिगर है. एंड कैश, ये जो रिजर्व है ये रिलीज हो रहा है डिसम्बर एंड में, तो वहां पे ये एड हो गया है. ठीक है. एंड देन सिमिलरली दे हैव कैलकुलेटेड द अक्यूमुलेटेड प्रॉफिट एट द एंड. ठीक है. ओके. ये हो गया हमारा प्रॉफिट आ रहा है खाली 2849 का, वेर एज उस केस में 12,000 के अराउंड था हमारा प्रॉफिट. ओके. देन सिनेरियो वन इज वेर वी इंक्रीज द प्रीमियम. सो दे हैव टेकन अ न्यू प्रीमियम इन द पैरामीटर्स शीट. यू कुड हैव डन एनी विच वे. दिस दे हैव टेकन अ न्यू प्रीमियम हियर, यू कुड हैव टेकन इन दैट शीट. आई वुड सजेस्ट टू डू इट इन द पैरामीटर शीट, क्योंकि यहां तक आपको सब कुछ बना हुआ था. दिस इज समथिंग विच वी आर क्रिएटिंग. सो दे हैव टेकन अ न्यू प्रीमियम एंड देन व्हाट दे हैव डन, यहाँ पे इसको मल्टीप्लाई किया इनकम को विद द न्यू प्रीमियम. ठीक है. कॉस्ट पॉलिसी रिवाइज एंड बाकी सारे कैलकुलेशन आपके सेम है. खाली यहाँ जो अमाउंट है गोल सीक से, इसको सेम कर दिया एज 12,952 एंड गोल सीक चेक किया एंड दिस इज हाउ यू गेट द न्यू प्रीमियम फिगर. दैट्स इट. नो अदर चेंजेस. यहाँ पे भी देर इज नो चेंज. बट तो देख लो इसका कितना मार्क्स है. वॉट आई डिड आई ऑल्सो शो इट टू यू. सो दिस इज माई सोल्यूशन. हाँ बोलो. मैम, जिसमें हमें गोल सीख से बोला है कि प्रीमियम इंक्रीज करना है, तो उसमें लाइक जो प्रॉफिट हमने लिया है वो सिर्फ लास्ट मंथ का लिया है, लाइक वी हैव यूज्ड गोल सीख. नहीं, दैट इज नॉट लास्ट मंथ, दैट इज अक्यूमुलेटेड प्रॉफिट एट द एंड. वैसे ही तो कैलकुलेशन किया हमने. दिस इज नॉट ओनली फॉर दिसंबर, दिस इज पूरा. देखो ना, आप पिछले महीने का भी लेके उसको आगे लेके जा रहे हो ना, आप क्यूमुलेटिव इफेक्ट दे रहे हो. यहाँ पे आप इस मंथ को ले रहे हो. देखो बी नहीं, हाँ बी 25 आप ले रहे हो ना. इस प्रॉफिट को आप आगे लेके जा रहे हो, फिर यहाँ इसको आप एक मंथ के, तो ये पूरे साल का प्रॉफिट है. ठीक है. गॉट इट. नॉट मंथली. आपने ऐड किया था क्या? नो नो, आई जस्ट थॉट मैंने करा तो ऐसी है, बट नहीं. इसीलिए इट्स इम्पोर्टेंट टू यू नो जस्ट गो थ्रू द फॉर्मूला अच्छे से, ये कंफ्यूजन ना हो. ठीक. तो मैंने ये तो मेरा डेटा वाला शीट है जहां पे ये वाला चार्ट मैंने इसे बना दिया था. ये इनका है. देखो मैंने शीट का नेम दिया कैश फ्लोज न्यू पॉलिसी प्रीमियम. इन्होंने सिनेरियो वन सिनेरियो टू लिखा है. इट्स द सेम थिंग, नो इश्यूज. एंड आई थिंक आई गॉट अ सिमिलर आंसर. देखो मैंने गोल सीक करा है, यहाँ पे माइनस किया है, गोल सीक में देखा है कि ये जीरो आ रहा है कि नहीं. राउंडिंग इट, ये मैंने राउंड किया टू 5 decimals बिकॉज ये ना पूरा एग्जैक्ट जीरो नहीं आ रहा था. इफ यू इंक्रीज तो आई डोंट नो व्हाई आई डिड दिस. मे बी ये नहीं आ रहा एग्जैक्ट आंसर, तो मे बी एग्जैक्ट जीरो नहीं हो, कुछ 0 point बहुत सारे जीरो के बाद कुछ एक वैल्यू आ रहा. दैट इज आई जस्ट राउंडेड इट टू 5 decimals. एंड यहाँ पे मैंने गोल सीक, ये मैं जो बोलती हूँ ना क्लास में कि गोल सीक सेट सेल, ये भी आपको लिखना पड़ेगा कि आपने कैसे गोल सीक किया. इनके सोल्यूशन में नहीं रहता, बट यू हैव टू डू दिस. हाँ बोलो. मैम, आपने जब गोल सीक का यूज किया है, जैसे आपने डायरेक्टली प्रीमियम चेंज किया था क्या? बाय चेंजिंग मैंने नया प्रीमियम,
हाँ देखो, मैंने नया प्रीमियम इधर बनाया है, न्यू पॉलिसी। आई शुड हैव क्रिएटेड इट नीचे, बट यहाँ पे भी आप कर सकते हो। आई हैव मार्क्ड इट एंड हाईलाइटेड इट कि ये मैंने नया बनाया है, न्यू कॉस्ट पॉलिसी, न्यू एक्सेस पॉलिसी, यूजिंग गोलसीक, यूजिंग गोलसीक। नो एंड आई आई शुड हैव मीन इंक्रीज द डेसिमल्स। हाँ बोलो। आई मीन जब आप एक बार उस शीट में जाओगी जहां पे, हाँ तो व्हाट आई वाज डूइंग इज आई वाज बाय चेंजिंग सेल में मैं कोई एक इनकम का वो रख रही थी, बिकॉज वहां पे प्रीमियम यूज हो रहा है ना, तो मेरा क्योंकि जब मैं डायरेक्टली पैरामीटर्स में लगा रही हूँ तो टू वैल्यू करके फेल हो जा रहा है, वो कोर्स से आ नहीं रहा था। नहीं तो क्योंकि ये यहाँ पे वो लिंक्ड नहीं है, ये चेक करो ये लिंक्ड है कि नहीं सही से, इसीलिए वो टू, इसीलिए एरर आ रहा है, टू वैल्यू वाला वैल्यू तो आपने है। पहले एक नेम क्रिएट किया पैरामीटर शीट में, हाँ उसके बाद आपने यहाँ पे गोल सीक में टू चेंज में फिर आपने मैन्युअली टाइप करा था क्या उसमें? नहीं, सो बेसिकली मैंने क्या किया, इन द पैरामीटर शीट आई क्रिएटेड दिस न्यू पॉलिसी प्रीमियम का सेल, ठीक है, रीनेम करो नहीं करो फर्क नहीं पड़ता, मैंने कर दिया रीनेम, ठीक तो आपने है। इसको ब्लैंक छोड़ा होगा ना तब तो? नहीं मैंने कोई ब्लैंक नहीं छोड़ा, मैंने कभी भी ब्लैंक नहीं छोड़ना चाहिए बिकॉज वो जीरो जीरो आ जाता है। तो आई जस्ट रैंडमली गिव अ नंबर लाइक 25, फॉर एग्जाम्पल आई मेक इट 25, इट शुड बी हाँ, ग्रेटर देन 20 ना, सो आई जस्ट गिव एनी रैंडम नंबर। ओके, फिर करेक्ट, उसके बाद यहाँ देखो वैल्यूज चेंज हो गए सारे, यहाँ पे मैंने ये फॉर्मूला चेंज किया था, तो क्योंकि मैंने इस सेल में फॉर्मूला चेंज किया, खाली मैंने क्या बोला था कि इन द व्हाइल एक्सप्लेनिंग इन द समरी रिपोर्ट दैट आई हैव क्रिएटेड अ कॉपी ऑफ दिस शीट हाँ एंड आई हैव चेंज दिस रो, रो नंबर 11, वेर आई हैव लिंक्ड द इनकम टू द न्यू प्रीमियम, करेक्ट, ठीक है। एंड देन उसके बाद गोल सीक कैसे करेंगे, तो ये मैंने क्या किया यहाँ पे, इन दोनों का माइनस किया देखो। तो या तो आप इसको जीरो करो या तो आप इसको चेंज करो 12952 पे, तो एनी विच वे इज फाइन। तो डेटा चेंज दिस टू जीरो बाय चेंजिंग दिस, ओके, ठीक है, ऐसे किया था तो ये आ गया। अब हो सकता था कि ये नहीं आ रहा हो, तो इसीलिए मैंने राउंड करके 5 कर दिया, आप राउंड करके 6 7 कुछ भी कर सकते हो, क्योंकि इट माइट नॉट गिव यू द एग्जैक्ट बट इट्स कंसिडर्ड टू बी करेक्ट, ठीक है, बाय चेंजिंग पैरामीटर C5। ओके, ये पार्ट इजी था। अगर आप मार्किंग डिस्ट्रीब्यूशन में जाओगे तो अगर आप इनकम आप चेंज करो, दैट्स इनकम इटसेल्फ इन द गोल सीक, हम लोग जो ये वाला होता है ना बाय चेंजिंग वाला, बाय चेंजिंग में आप एक फंक्शन या फॉर्मूला नहीं डाल सकते, यहाँ पे तो ऑलरेडी एक फंक्शन या फॉर्मूला है, आप इसको कैसे चेंज कर दोगे। यू कैन चेंज एन इनपुट अ सेल विच जस्ट हैज अ नंबर, नथिंग एल्स। गोल सीक विल नॉट वर्क इफ यू आर बाय चेंजिंग में, अगर आप कोई फॉर्मूला फंक्शन डाल दो, इट विल ओनली वर्क व्हेन यू पुट अ, व्हेन यू सिलेक्ट अ सेल विच डज नॉट हैव एनी, इट जस्ट हैज अ नंबर। तो यहाँ देखो दिस गिव्स 2 3 मार्क्स आई थिंक, क्योंकि टोटल 7 मार्क्स का है, तो पेपर 1 का मार्किंग है ये, तो पेपर 2। देखो कैलकुलेशन ऑफ द इंक्रीज प्रीमियम, यूज ऑफ करेक्ट न्यू प्रीमियम इन द फॉर्मूला विच इज इनकम वाला रो मैंने चेंज किया, उसका मेरे को 1 मार्क मिला, एंड करेक्ट प्रीमियम निकालने का 1 मार्क, सो आई गॉट फुल 2 on 2। वॉट आई डिड अ मिस्टेक ह्योर इज वॉट आई फील, मतलब थोड़ा परफेक्शन में अगर हम लोग जाने का कोशिश करें, मैंने इसको ऐसे छोड़ दिया था डेसिमल्स, आई थिंक वी शुड हैव इंक्रीज देन 2 डेसिमल तक, मुझे दिखाना चाहिए था कि वो एग्जैक्ट 21 नहीं है, इट्स अ 20.96, बट दे हैव नॉट डिडक्टेड मार्क्स फॉर दैट। अब ये पार्ट ट्रिकी था, यहाँ पे मैंने मिस्टेक किया है एक्चुअली, सो फर्स्ट आई शो यू देयर सोल्यूशन एंड देन आई कम टू माई सोल्यूशन विच इज नॉट एग्जैक्टली करेक्ट। यहाँ पे पॉलिसी एक्सेस चेंज होना है, तो पॉलिसी एक्सेस चेंज अगर होना है तो जहां जहां पॉलिसी एक्सेस यूज हुआ है वो सब जगह इट विल चेंज। सो फॉर एग्जाम्पल अगर हम इस शीट में बात करें, यहाँ पे देर इज अ यूज ऑफ पॉलिसी एक्सेस, तो यहाँ आपको यूज करना है रिवाइज, बिकॉज योर रिजर्व विल ऑल्सो चेंज ना, इट विल नॉट ओनली बी बेस्ड ऑन 50, एनी न्यू विच यू हैव कैलकुलेटेड। सो अगेन यहाँ पे इन्होंने नया ये बनाया है रिवाइज पॉलिसी का एक्सेस का, एंड इधर पे दे हैव टेकन दिस, डिडक्ट किया फिर 60 वापस से, मतलब रिवाइज वाला जो है
फिर एनुअल नंबर ऑफ क्लेम्स. अच्छा, यहाँ पे भी हमें चेक करना था. अब जहां जहां इफ यू सी द सोल्यूशन, जहां जहां पे भी पॉलिसी एक्सेस यूज किया है, जैसे यहां यूज किया है, यहां यूज किया, उसको तो आप चेंज कर दोगे. यहां तो पॉलिसी एक्सेस यूज ही नहीं किया, तो यहां आप दिमाग नहीं लगाओगे ना कि यहां भी चेंज होगा. बट दिस इज द टोटल नंबर ऑफ पॉलिसी विच इज अबव 50. नाउ यू नीड टू कैलकुलेट टोटल नंबर ऑफ पॉलिसी विच इज अबव अ न्यू नंबर विच इज अ हायर नंबर देन 50. तो इसीलिए इन्होंने काउंट इफ यूज किया इधर. काउंट इफ फ्रॉम द डेटा पूरे चीज कितने 60 से बड़े है. ये कितने लोगों ने किया, जस्ट क्विकली रेज योर हैंड. आई जस्ट वॉन्ट टू सी हाउ मेनी ऑफ यू गॉट दिस अप्रोच विदाउट सीइंग द सोल्यूशन. विदाउट सीइंग द सोल्यूशन, आफ्टर सीइंग द सोल्यूशन एनी वन कैन डू. ओनली मानसी, दैट्स अ वेरी गुड थिंग मानसी. इट मीन्स आइदर आप बहुत टाइम लेके कर रहे थे और यू हैव एक्चुअली यू नो क्रैक्ड इट. मतलब वेरी गुड, वेरी गुड. So you have a good concentration, very good. So this is something which I think I did not do in my paper, but ठीक है उस पे आएंगे. तो ये एक चीज है आपको ध्यान रखने की, आपको 850 या 835 policies नहीं लेना, उतने policies जो 60 के ऊपर है. And then you have the total expected again same तरीके से निकाला हुआ, and this is 110%. ठीक है, ये आपका check है. अब यहाँ पे कहाँ कहाँ changes होंगे, यहाँ रिजर्व क्रिएटेड में ये वाला ही सिलेक्टेड रहेगा, इनिशियल एक्सपेंस ये सब सेम है. नेट क्लेम अगेन देयर इज अ चेंज. नेट क्लेम में वील नॉट टेक द सम ऑफ द एंटायर डेटा, ओनली द सम ऑफ द डेटा विच इज अबव 60 या जो भी आपका अमाउंट है, एंड देन मल्टीप्लाइड विद सब्ट्रैक्ट द पॉलिसी एक्सेस. अगेन यहाँ पे भी काउंट इफ यूज किए, ठीक है, एंड क्लेम एक्सपेंस में भी काउंट इफ यूज किया. So these are the changes, and then again you have the same goal seek approach. So 7 marks का question है. 2 marks is for the first scenario, 5 marks is for this scenario. Now I'll show you what I did in my paper. So in my paper I changed this. जहां जहां मुझे जहां जहां policy access दिखा मैंने वहां change करा है. ये change करना चाहिए था count if, मैंने नहीं करा. And यहां पर भी मुझे policy access दिखा तो ये कर दिया. It's wrong. And most of the students did this. Most of the students उस समय. तो ये कोई common, ये कोई extraordinary mistake नहीं, it's a common mistake. And that is why they have given 5 marks to this question. ठीक है, goal six से इन्होंने same way मैंने कर दिया and everything is same. And answer मेरा जो आ रहा है, if you see the answer, इनका आ रहा है 60 point something, मेरा 61 point something, obviously ज्यादा आया मेरा. And if I show you the marking distribution, 5 में से they have given me 2, एक ने 1 दिया. Pathetically big mistake which I have committed. क्योंकि obviously ना आपके number of claims भी change हो जाएंगे, आप claim जो pay कर रहे हो वो चीज सब कुछ change होगा, तो मैंने वो changes किए ही नहीं. So if you see the examiner's report, देखो क्या किया इन्होंने. Update the number of claims, मैंने ये चीज करा नहीं, so I did not get this 1 mark. अपडेट द नेट क्लेम मैंने किया है, बट आधा किया है. ये जो नेट क्लेम मैंने किया चेंज, बट ये मैंने आधा करा है नेट क्लेम को चेंज. आई डिड नॉट यूज काउंट इफ एंड सम इफ, सो दैट इज वाई द सेकेंड एग्जामिनर गेव मी पॉइंट, सेकेंड एग्जामिनर मे बी गेव 0.5 फॉर दैट. तो ये पूरा चेंज नहीं है. अपडेटेड क्लेम एक्सपेंस, क्लेम एक्सपेंस मैंने अपडेट किया ही नहीं, सो उसका कोई मार्क्स नहीं है. करेक्ट कैलकुलेशन, इंक्लूजन ऑफ चेक, तो इंक्लूजन ऑफ चेक मैंने किया है, एंड करेक्ट कैलकुलेशन तो मैंने किया ही नहीं है. सो मे बी 0.5 इधर एंड 0.5 इधर, 1 examiner गिव मी 1 एंड एक ने 2, इसीलिए दिया है. टेल यू वाई, उसने ये पूरा 1 कंसिडर किया, क्योंकि चेक तो मैंने दिया ही है ना, चेक तो मैंने दिया ही अपने शीट में. सो आई हैव गॉट फुल 1 mark फॉर दिस चेक. 0.5 for this, 0.5 for this because the answer is not correct, and 0.5 for this because the exact calculation of net claim is not same. There is some mistake. Count if and sum if मैंने नहीं किया. Clear? So again, this is something which you need to, you know, ऐसा नहीं कि easy है तो बहुत easy होगा. I was like in a shock while reading the paper कि भाई इतना easy है, मेरा बहुत जल्दी खत्म हो गया था paper 2. का स्प्रेडशीट पोर्शन है एक्चुअली फिनिश्ड इन 15-20 मिनट्स, एंड आई
लाइक 20 मिनट्स तो लगा, हाँ चार्ट्स एंड ऑल थे, 20 मिनट रीडिंग एंड ऑल, तो रीड किया किया सब कुछ, 45 मिनट्स के राउंड लगा होगा समझो, एंड रेस्ट इंटायर टाइम आई गिव टू समरी, 45 to 50 मिनट्स. तो ये मतलब आई वॉज शॉक्ड कि भाई इतना इजी कैसे, एंड देन व्हेन आई गॉट द, ऑल्दो आई क्लियर्ड, बट व्हेन आई सॉ द मार्किंग डिस्ट्रीब्यूशन मुझे लगा कि क्यों दिया ऐसा, सो आई चेक्ड क्या मिस्टेक है, तब आई रियलाइज किए, मतलब इट्स अ कॉमन मिस्टेक आई फील मोस्ट ऑफ यू विल कमिट दिस. बट अगेन मानसी वेरी गुड दैट यू, जब भी आप पेपर रीड करो ना, कीप इन माइंड कि आप जब एक एक चीज जो आप देख रहे हो वो अच्छे से देखो, एंड ऑल्सो एट द सेम टाइम नॉट वेस्टिंग अ लॉट ऑफ टाइम ऑन दैट. सो एक बार क्विकली चार्ट्स का देख लेते हैं एंड समरी वील डिस्कस टुमारो. हाँ बोलो. तो मैम जब आपने वो पॉलिसी एक्सेस नहीं लिया होगा, आपका जो रिजर्व चेक है वो तो नॉट ओके आ रहा होगा ना, क्योंकि फर्स्ट टाइम मैंने भी ऑलमोस्ट देखो ना, ऑलमोस्ट सिमिलर है रिजर्व, इसीलिए चेक पास हो गया मेरा आई गेस, नॉट श्योर. ओके बिकॉज व्हेन आई डिड इट. अच्छा नहीं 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 चेक आ रहा है, तो मैंने इसको इग्नोर कर दिया. अगर बाय चांस हम करते हैं और एग्जाम में ये क्लिक नहीं करता, शुड बी रिमूव दिस चेक एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम? नो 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 नो, व्हाई विल यू रिमूव इट, यू हैव क्लियरली मेंशन दैट यू आर टेकिंग अ कॉपी ऑफ इट. ओके एनीवेज नॉट रिमूविंग विल नॉट हेल्प ना, यू हैव डन रॉन्ग. करेक्ट, इवन इफ यू रिमूव इट आपका आंसर तो नहीं सही है ना, एग्जामिनर तो आपका फॉर्मूला देख ही रहा है कि वो गलत है. मैंने ये जो ब्लू से हाईलाइट करा है वो इसीलिए करा है जस्ट टू शो कि ये पूरा शीट सेम है, खाली ये पोर्शन चेंज्ड है. ठीक है, नाउ क्विकली कमिंग टू द चार्ट्स पोर्शन. फर्स्ट चार्ट इज द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ नंबर ऑफ क्लेम्स, जो वो वाला है जो हमने देखा, इन्होंने भी कॉलम चार्ट बनाया है. आई हैव ऑल्सो क्रिएटेड अ कॉलम चार्ट, आई हैड पुट दिस इन द डेटा शीट ओनली, बट देन आई लेटर रियलाइज की डेटा शीट में मुझे नहीं डालना चाहिए था, बिकॉज दिस नॉट डज नॉट नीड टू बी चेंज्ड. या तो एक नया शीट बना लेती मैं, एंड आई थिंक ये भी इन्होंने करके दिया हुआ है. ठीक है, तो आई थिंक दिस चेक वॉज ऑल्सो देयर, या मैंने डाला, आई डोंट रिमेम्बर, बट वट एवर. तो कॉलम चार्ट है, क्लेम अमाउंट, नंबर ऑफ क्लेम्स, पूरा प्रॉपर हेडिंग, नंबर ऑफ क्लेम्स पर क्लेम अमाउंट ब्रैकेट इन 2019 फॉर नेवर वरी, एंड इस पे मुझे कितना मार्क्स मिला, इस पे मुझे आउट ऑफ 2, सो बोथ द एग्जामिनर्स गेव मी 2. ठीक है, बोथ द एग्जामिनर्स गेव मी 2-2. नेक्स्ट है प्रोजेक्टेड मंथली कैश फ्लो एंड मंथली अक्यूमुलेशन. तो ये वाला आपका, ये वाला चार्ट है बेसिकली जो इन्होंने बनाया, कॉलम प्लस लाइन, ये वाला. व्हाट आई डिड, आई हैव क्रिएटेड अ पूरा न्यू शीट फॉर द चार्ट्स. तो यहाँ पे मैंने करा नेट, मैंने दोनों लाइन चार्ट कर दिया. नाउ दिस इज अ मिस्टेक, एक चीज आप लोग लिख लो एज अ नोट, व्हेन यू आर मेकिंग अ चार्ट ऑफ सेम, मतलब सेम वैल्यूज, व्हेन आई से सेम वैल्यूज मतलब सिमिलर कुछ, जैसे प्रॉफिट्स के, रेवेन्यूज के, एक्सपेंसेस, खाली उसके ही बना रहे हो तो आप खाली कॉलम चार्ट बनाओ, खाली लाइन चार्ट. बट व्हेन टू डिफरेंट कैलकुलेशंस आर पोस्ट यू आर मेकिंग, जैसे नेट क्लेम इज, नेट कैश फ्लो इज मंथ ऑन मंथ का, हर मंथ का कैश फ्लो है. अक्यूमुलेटेड प्रॉफिट इज मंथ ऑन मंथ का accumulated profit, which is a different, completely different calculation as to this. So, dono line chart banana was not good. I did not understand this at that point of time, but after these many years, aapko kya karna hai? Aap jab do alag alag matrix bana rahe ho, to make sure, jise ek ho gaya aapka income, ek ho gaya profit in percentage, completely different. So, ek ko aapko alag mein dikhana hai, ek ko aapko alag mein दिखाना है. सो दिस इज समथिंग, अदरवाइज देखो अगर आप लोग कॉलम है द कैप्शन एंड टाइटल एवरीथिंग इज फाइन. तो आई थिंक यहां इन्होंने करा होगा मार्क्स डिडक्ट, आई डोंट रिमेम्बर, लेट्स सी. आउट ऑफ 4, वन हैज गिवन 3.5, वन हैज गिवन 2.5. दे हैव रिटन कंस्ट्रक्शन ऑफ अ सूटेबल चार्ट. टेल मी, बोलो.
मैम ये जो उनके सोल्यूशन में है चार्ट वो कैसे बनाना है, वो आया नहीं बनाना, मतलब वो जो लाइन उन्होंने देखो इंक्लूड करी है। देखो, ये फॉर एग्जाम्पल तुम अगर बनाते हो तो या तो कॉलम बनेगा खाली या तो लाइन, ऐसा बन जाएगा। राइट क्लिक करो, चेंज चार्ट टाइप करो, कॉम्बो में जाओ एंड यहाँ पे एक को जैसे देखो नेट क्लेम्स कैश फ्लोज अपने आप क्लस्टर्ड कॉलम हो गया। अगर नहीं हो रहा है तो उसको क्लस्टर कॉलम ऐसे कॉलम्स सिलेक्ट कर दो एंड देन ओके। ऐसा फॉर एग्जाम्पल इसको भी मेरे को लाइन विद बुलेट्स बनाना है तो इसको हम लोग चेंज चार्ट टाइप करेंगे लाइन विद मार्कर। देखो ठीक है, क्लियर? सो एक ने 2.5, एक ने 3.5 दिया है। आई थिंक यू नीड टू अंडरस्टैंड कि आपको 2.5 भी मिल सकता है, 2 भी मिल सकता है फॉर द रॉन्ग चार्ट टाइप दैट यू हैव सिलेक्टेड। नेक्स्ट इज कंपैरिजन ऑफ द प्रोजेक्टेड मंथली कैश फ्लो पर पॉलिसी बिफोर एंड आफ्टर अलाउंस फॉर रिजर्व्स। सो दिस इज ओनली कैश फ्लो, तो ये सेम मेट्रिक का है, मतलब दोनों ही कैश फ्लो है। तो दोनों कॉलम चार्ट बना सकते हो या दोनों लाइन चार्ट बना सकते हो, दोनों सेम मेट्रिक्स का है। तो ये वाला देखो, ये हो गया मेरा। अच्छा, मैंने यहाँ पे डाल दिया था आई थिंक, ये वाला कॉपी पेस्ट कर दिया था ये चार्ट मैंने इधर। सो ये हो गया मेरा आपका नेट कैश फ्लो बिफोर द रिजर्व। अब इसको हम लोग कल समझेंगे कि समरी में कैसे एक्सप्लेन करना है, बट दिस गैप एंड दिस गैप इज बिकॉज ऑफ द रिजर्व क्रिएशन एंड रिलीज ऑफ रिजर्व्स। एंड आई गॉट आउट ऑफ 2, आई गॉट 1.5 एंड 1, बिकॉज अगेन मे बी दे माइट बी एक्सपेक्टिंग कि इन्होंने भी कॉलम प्लस लाइन बनाया हो जस्ट टू शो द डिफरेंस। इन्होंने क्या बनाया है देखो, इन्होंने कॉलम्स बनाया। आइडियली शुड हैव क्रिएटेड अ कॉलम, व्हाई आई टेल यू, दे डोंट वॉन्ट टू चेक द ट्रेंड, दे वॉन्ट टू कंपेयर द टू। लाइन चार्ट इज यूजली मेड टू चेक द ट्रेंड, बट इफ यू सी दिस, दिस गिव्स यू अ बेटर एनालिसिस। इट ऑल्सो शोज, क्योंकि कंपेरिजन वर्ड लिख लो जब भी आता है, मोस्टली दे वॉन्ट यू टू मेक अ क्लस्टर्ड कॉलम चार्ट। इससे आपका दो चीज होता है, आपको मैम ट्रेंड भी समझ में आ जाता है एंड एट द सेम टाइम यू आर एबल टू कंपेयर एज वेल। हाँ बोलो। स्टैक कॉलम कब बनाते हैं? स्टैक्ड कॉलम जब आप बोल रहे हो कि आपका रेवेन्यू इज 100 एंड आप उसमें अलग अलग पार्ट्स दिखा रहे हो, एक्सपेंसेस प्रॉफिट, उस हिसाब से ओके यहाँ तो कोई सेंस नहीं है ना उसका, यहाँ तो कंपैरिजन है। ऑलराइट, सो व्हेन दे यूज द वर्ड कंपैरिजन, ऑलवेज मेक श्योर यू यूज अ कॉलम। बट आई डिड अ लाइन, लाइन इज यूजली फॉर द ट्रेंड। ठीक है, सो दैट इज हाउ दे हैव डिडक्टेड 1 मार्क एंड व्हाट एवर। वन हाँ मोर बोल। डाउट, यहाँ पे मतलब फेब्रुअरी से नवंबर तक का जो बार्स है वो तो ऑलमोस्ट मतलब इनविजिबल है और बहुत छोटा है, तो उससे कोई प्रॉब्लम नहीं होगा? नहीं क्यों होगा, आपको क्लियरली दिख रहा है ना दैट प्रॉफिट अमाउंट्स आर कंपेरेटिवली वेरी लो एंड द वर्ड कंपैरिजन इज देयर, सो दे डोंट वांट टू फोकस अ लॉट। एंड यहाँ पे भी इनफैक्ट फॉर दैट मैटर देख के समझ में नहीं आ रहा कि एग्जैक्ट अमाउंट्स कितने हैं। इट्स इट्स नॉट लुकिंग वेरी नाइस, इट्स लुकिंग क्लमजी। एंड ये ईयर ऑन ईयर नहीं है, मंथ ऑन मंथ नहीं है, ये मंथ्स जो हैं वो आपस में अलग है, कंटिन्यूअस नहीं, इट्स नॉट अ क्यूमुलेटिव प्रॉफिट। फेब्रुअरी इज डिफरेंट फ्रॉम अप्रैल, सो दैट इज वाई कॉलम वुड हैव बीन बेटर। नेक्स्ट इज सो इसका खाली 4 मार्क था एंड यहाँ पे पता नहीं चल रहा कि किसका किसका मार्क कितना मार्क्स है, तो आप अच्छे से बनाओगे सारे। मंथली अक्यूमुलेशन अंडर बेस सिनेरियो, सिनेरियो विथ रिजर्व एंड अंडर बोथ द एडिशनल, तो ये चार का बनाना है, चार चीजें बनानी है यहाँ पे। बेस विथ रिजर्व, रिजर्व विथ चेंज इन प्रीमियम, रिजर्व विथ चेंज इन पॉलिसी एक्सेस। तो इसमें पहले तो कितना मिला मुझे आउट ऑफ 3, आई गॉट 2, 2.5 एक जन ने दिया है। इन्होंने एक जन इन द आंसर दे हैव मेड, देखो ये सारा इन्होंने इधर ले लिया क्यूमुलेटिव प्रॉफिट एंड दे हैव मेड अ लाइन चार्ट, बिकॉज ऑब्वियसली कॉलम चार्ट बहुत क्लम्सी हो जाएगा, यू विल गेट 4 इंटू 12 कॉलम्स,
बट मैंने उल्टा किया यहाँ पे, मैंने कॉलम चार्ट बनाया है बिकॉज दिस वॉज समथिंग आई वॉज आई ऑल्सो मेड अ लाइन चार्ट एंड दिस इज समथिंग विच आई वॉज गेटिंग सो आई वॉज नॉट फीलिंग करेक्ट अबाउट दिस प्लॉट. दिस ब्लू वाला इज विदाउट रिजर्व एंड बाकी सारे ऑब्वियसली विथ रिजर्व है. जहाँ पे सबसे ज्यादा पॉलिसी एक्सेस वाला आपका सबसे हाई प्रॉफिट आपको दे रहा है एंड दोनों के प्रॉफिट एंड में जाके सेम है. हाँ बोलो. But ma'am, they have used the word comparison here. Again, मैंने क्या बोला, ये बहुत सब्जेक्टिव है, ये तुम वो नहीं कर सकते हो, रूल नहीं बना सकते. यहाँ 4 into 12, इसीलिए मुझे आउट ऑफ 3 एक जन ने 2.5 दिया है एंड एक जन ने 2 दिया है, सो इट्स फाइन. बट 4 into 12 48 कॉलम्स आ जाएंगे. मैं दिखा देती हूँ, मेरा थोड़ा क्लमजी लगेगा वो, देखो. मैम इज इट बिकॉज कि वहां पे जो फर्स्ट वाला कैश फ्लो है, मतलब फर्स्ट वाला चार्ट है, उसमें कैश फ्लोज कंपेयर करने बोले हैं, वो क्यूमुलेटिव नहीं है, और जो लास्ट वाला है उसमें करेक्ट बोला है, वो क्यूमुलेटिव है, तो वो ट्रेंड है अपवर्ड. ये भी एक बहुत गुड पॉइंट है, वेरी गुड, कि यहाँ पे ना मंथ ऑन मंथ, मतलब हर मंथ अपने से अलग है, तो आपको ट्रेंड नहीं दिखाना, बट क्यूमुलेटिव प्रॉफिट में आपको ट्रेंड दिखाना है, बिकॉज आप जनवरी को फेब में लेके जा रहे हो, फेब को वो आपका फंक्शन वैसा आपने बनाया ना, आपने क्यूमुलेटिव प्रॉफिट बनाया है, आपने मंथ हर मंथ का प्रॉफिट नहीं निकाला है, मतलब हर मंथ का प्रॉफिट इधर है. अंडरस्टूड? वेरी गुड पॉइंट, वेरी गुड पॉइंट, दिस इज ऑल्सो वेरी गुड पॉइंट. तो जहां ट्रेंड आना चाहिए वहां ट्रेंड दिखाएंगे, एंड जहां आपको लगे बहुत सारे ग्राफ्स कॉलम्स बन रहे हैं वहां भी आप लाइन बना सकते हो. बट यस, आई फील दैट दिस पॉइंट इज वेरी गुड कि यहाँ पे क्यूमुलेटिव इफेक्ट है, तो लाइन चार्ट इज फाइन. मतलब आपको ट्रेंड एक्चुअल में दिखाना है कि ओवर द इयर्स प्रॉफिट, ओवर द मंथ प्रॉफिट इंक्रीज ही हुआ है, ऐसा नहीं कि कहीं डिप हुआ है प्रॉफिट में, ये सब चीजें भी है. तो यहाँ पे आपको दिख रहा है आपको एक इंक्रीज ही है, एक कहीं पे बीच में डिक्रीज है, बट इट्स ओवरऑल आपको एक ट्रेंड दिख रहा है. ये ट्रेंड सब में है, ये जो डिप है, ये मई वाला डिप सब में है. ठीक है, गॉट इट? यस यस. सो आई फील ग्राफ्स जो हैं वो अगर आप लोग 10-15 पॉइंट्स बना लो, बिकॉज मैंने तो किया था बट स्टिल मेरे ग्राफ्स उतने अच्छे बने नहीं, मतलब जो बनाने चाहिए थे, बट ये सब कुछ कुछ पॉइंट्स अगर आप लोग याद रखोगे ना तो बहुत अच्छा होगा फॉर योर एग्जाम. बट स्टिल समहाउ जैसे मैंने दिखाया, आई मैनेज्ड यहाँ पे 3 में 2 मिला, 2.5 मिला, बट यस कुछ कुछ चीजें याद रखनी है कि ट्रेंड है क्या, कंटिन्यूटी है क्या. इफ देर इज अ कंटिन्यूटी देन ऑब्वियसली लाइन चार्ट इज बेटर, इफ देर इज नो कंटिन्यूटी इट्स अ डिस्क्रीट डेटा तो फिर मतलब नहीं है टू मेक अ लाइन चार्ट एंड ऑल. ओके, so let's do it till here for today. Tomorrow I'll let you all know the timings, and tomorrow we all can start with the summary portion. Okay. All right, thank you so much guys. Tomorrow I'll let you all know the timing, mostly around 10 o'clock only. Okay. थैंक यू मैम. थैंक यू. एंड जिन्होंने समरी नहीं, जिन्होंने समरी नहीं लिखा है, प्लीज राइट ऑन द समरी. यस प्रीति. सो जस्ट एक क्वेश्चन था, मे बी टुमारो बिफोर स्टार्टिंग और आफ्टर एंड वेन एवर पॉसिबल, आप 5 मिनट्स उसका डिस्क्रिप्शन दे सकते हो क्या? जैसे वेन एवर आई मेकिंग ऑर्डर ट्रेल एंड समरी ना, दोनों में कहीं कहीं पे कंफ्यूजन होता है कि किसमें कितना एक्सप्लेनेशन जरूरी है. श्योरली कल पूरा इस पर डिस्कस करेंगे अच्छे से एकदम. हाँ, बिकॉज ये कंफ्यूजन हो जाता है, देन आई हैव टू रेफर बैक अगेन टू वन ऑफ द बेसिक समरी. नहीं नहीं, करेंगे करेंगे, ये वाला चीज पक्का करेंगे. ऑलराइट, थैंक यू. ठीक है, ओके, चलो, बाय बाय. थैंक यू, बाय.